वेंडिंग मशीन का बिल ना भरने की वजह से पवन का आदमी तुंग तुंग साहूर राई स्टार की वेंडिंग मशीन को अपने साथ ले जाता है। राई जब अपनी मशीन को गायब हुआ देखता है तो बहुत गुस्सा होता है। फिर राई पवन को फोन लगाता है और उससे बोलता है, क्या छेड़ा भोस। राई पवन को मशीन दोबारा लगाने के लिए बोलता है तो पवन अपने आदमियों को भेजकर राई की मशीन लगवा देता है। अब पवन राई से मशीन का बिल मांगने जाता है तो राई बोलता है, मगर लाडले, म्याऊ, गो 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 गो।